एक दिन स्कूल में सरप्राइज टेस्ट की घोषणा हुई। ये सुनते ही पूरी क्लास में हलचल मच गई और सभी बच्चे घबरा गए। लेकिन इन सब के बीच राहुल बिल्कुल शांत और मस्ती में बैठा हुआ था। प्रिंसिपल साहब अचानक क्लास में आ गए। उन्होंने राहुल को इतना बेफिक्र देखकर पूछा, राहुल तुम्हारी पढ़ाई कितनी हुई है? राहुल ने बड़े ही आत्मविश्वास से जवाब दिया, सर मेरी पढ़ाई इतनी हुई है कि अगर मैं पास हो गया तो भगवान का शुक्र अदा करूंगा, और अगर फेल हो गया तो उस व्यक्ति को श्राप दूंगा जिसने पेपर सेट किया है। ये सुनकर प्रिंसिपल मुस्कुराए और उन्होंने राहुल से अगला सवाल किया, अच्छा ये बताओ चीटिंग करना क्यों गलत है? उसके बाद राहुल ने जो कहा उसे सुनकर तो आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे, लेकिन उसे सुनने से पहले आपको 3 दिन में किसी से पैसे मिलेंगे अगर आपने अगले 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किया तो। 3, 2, 1 Go! राहुल ने तुरंत जवाब दिया, सर चीटिंग गलत नहीं है, बस उसे करने का तरीका सही होना चाहिए। चीटिंग भी एक कला है और यह सबके बस की बात नहीं।